दोस्तों क्या हाल चाल। अगर आपको कोई कॉल कर रहा है लेकिन आपको फ़ोन साइलेंट भी नहीं है, लेकिन आपका फ़ोन रिंग नहीं कर रहा है, यानी आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा, तो आप इजीली इस वीडियो को देखकर इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन को ऑन कर दीजिएगा और साथ में इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। सबसे पहले आपको जाना होगा फ़ोन के सेटिंग्स में। हम फ़ोन के सेटिंग्स में चलते हैं। फ़ोन के सेटिंग्स में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिएगा। स्क्रॉल डाउन करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम का, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब। आपको फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग नीचे भी हो सकता है या ऊपर भी हो सकता है, या डीएनडी नाम का ऑप्शन होगा। इसको शॉर्टकट में हम डीएनडी नाम से भी जानते हैं, जिसे डू नॉट डिस्टर्ब के नाम से भी जानते हैं। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये वाला चीज़ इनेबल रहेगा आपके फ़ोन में। अब आपको इस ऑप्शन को डिसेबल करना है। इस ऑप्शन के इनेबल रहते आपके फ़ोन में किसी प्रकार का रिंगटोन नहीं बजेगा। बस आप इसको इससे टर्न ऑफ कर दीजिए टॉगल को, आपका काम हो जाएगा। अब आपको इजीली सभी प्रकार के नोटिफिकेशन या रिंगटोन सुनाई देने लगेंगे। हालांकि आपको बता दो कि दूसरा तरीका भी है। कई फ़ोन में आपको नोटिफिकेशन पैनल में ये वाला ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कभी आप देख सकते हैं, हालांकि ये सेटिंग्स भी तो आप कर ही सकते हैं। इनेबल है तो आप चले जाइए ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल को ऑन कर दीजिए। यहाँ पे आप सर्च करिए डीएनडी नाम है, डू नॉट डिस्टर्ब। आप देख सकते हैं यहाँ पे डीएनडी का ऑप्शन यहाँ पे इनेबल है। सिंपली आप इस पर क्लिक करके भी डीएनडी ऑप्शन को ऑफ कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर करिए।